ହେ ହ୍ୟାଲୋ ନମସ୍କାର, ମୁଁ ସୁସ୍ମିତା, ଆପଣଙ୍କୁ ସ୍ୱାଗତ କରୁଛି ବିଜ୍ଞାନ ଚ୍ୟାନେଲକୁ। ତ ବହୁତ ଦିନ ଗ୍ୟାପ୍ ପରେ ମୁଁ ଆପଣଙ୍କ ପାଇଁ ଗୋଟେ ବଡ଼ ଖୁସି ଖବର ନେଇ ଆସିଛି, ଯେଉଁଟାକି ହେଉଛି ଆମର ବିଏସ୍ଏଫ୍ର ରିକ୍ୱାରମେଣ୍ଟ ବାହାରିଛି ଷ୍ଟାଫ୍ ନର୍ସ ଭାକାନ୍ସି। ତ ଏଇ ଭିଡ଼ିଓଟି ସେ ରିଲେଟେଡ୍ ବନିବାକୁ ଯାଉଛି, ତ ଭିଡ଼ିଓକୁ ଶେଷ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଦେଖିବା ପାଇଁ ଜମା ବି ଭୁଲନ୍ତୁ ନାହିଁ। ତ ଯଦି ବି ଭିଡ଼ିଓ ରିଲେଟେଡ୍ କିଛି ବି ଇନଫର୍ମେସନ୍ ପାଇବାର ଅଛି, ତ ମୋତେ ମୁଁ ଡାଇରେକ୍ଟ ଡିସ୍କ୍ରିପ୍ସନ୍ରେ ଲିଙ୍କ୍ ଦେଇଦେଇଛି, ସେଠୁ ଡାଇରେକ୍ଟ ଆପଣ ମୋତେ ହ୍ୱାଟ୍ସଆପ୍ରେ ଜଏନ୍ କରି ପଚାରିପାରିବେ। ତ ଭିଡ଼ିଓକୁ ଶେଷ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଦେଖନ୍ତୁ, ଲାଇକ୍ କମେଣ୍ଟ ସେୟାର କରନ୍ତୁ ସାଙ୍ଗମାନଙ୍କ ସହିତ। ତ ଯିଏ ବି ବିଜ୍ଞାନ ନର୍ସ ଚ୍ୟାନେଲକୁ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିନାହାନ୍ତି, ତ ଚ୍ୟାନେଲକୁ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିଦିଅନ୍ତୁ, ବେଲ୍ ଆଇକନ୍କୁ ପ୍ରେସ୍ କରିଦିଅନ୍ତୁ। ତ ଆସନ୍ତୁ ଭିଡ଼ିଓ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିବା। ତ ଫାଷ୍ଟ ଆପଣ ଆପଣଙ୍କର କ୍ରୋମ୍ ବ୍ରାଉଜର୍କୁ ଓପନ୍ କରିବେ। କ୍ରୋମ୍ ବ୍ରାଉଜର୍କୁ ଓପନ୍ କଲା ପରେ ଆପଣଙ୍କର ନ୍ୟୁ ଟ୍ୟାବ୍ରେ ମାରିବେ BSF ରିକ୍ୱାରମେଣ୍ଟ 2021। 2021 ମାରିଲା ପରେ ଆପଣ ଡାଇରେକ୍ଟ ହୋମ୍ ପେଜ୍କୁ ପଳାଇବେ। ହୋମ୍ ପେଜ୍କୁ ଗଲାପରେ ଡାଇରେକ୍ଟ ଦେଖିବେ BSF ବର୍ଡ଼ର ସିକ୍ୟୁରିଟି ଫୋର୍ସ। ତ ଫାଷ୍ଟ ଲିଙ୍କ୍ ଯେଉଁଟା ଅଛି ତା'ପରେ ଆପଣ କ୍ଲିକ୍ କରିବେ। କ୍ଲିକ୍ କଲା ପରେ ଡାଇରେକ୍ଟ ଆପଣ ବର୍ଡ଼ର ସିକ୍ୟୁରିଟି ଫୋର୍ସର ପୁରା ଡାଇରେକ୍ଟ ହୋମ୍ ପେଜ୍କୁ ପଳାଇବେ। ହୋମ୍ ପେଜ୍କୁ ଗଲାପରେ ଡାଇରେକ୍ଟ ଏପଟେ ରାଇଟ୍ରେ ଦେଖୁଥିବେ ଗୋଟେ ମେନୁ ବଟମ୍ ଅଛି, ସେ ମେନୁ ବଟମ୍ ଉପରେ ମାରିଲେ ତା'ଦେହରେ ଆସିବ ହୋମ୍, ହମାରି ବାରେ ମେ, ଗ୍ୟାଲେରୀ, ଭର୍ତ୍ତି। ତ ଭର୍ତ୍ତି ଉପରେ ଆପଣ କ୍ଲିକ୍ କରିବେ। ଭର୍ତ୍ତି ଉପରେ କ୍ଲିକ୍ କଲାପରେ ତା ତଳେ ଗୋଟେ ଦେଖିବ ଭର୍ତ୍ତି ଓପନିଂ। ତ ଭର୍ତ୍ତି ଓପନିଂସ୍ ଉପରେ ବି କ୍ଲିକ୍ କରିବେ। ଭର୍ତ୍ତି ଓପନିଂ ଉପରେ କ୍ଲିକ୍ କଲା ପରେ ଆପଣ ଡାଇରେକ୍ଟ ଯେଉଁ BSF ର ରିକ୍ୱାରମେଣ୍ଟ ଅଛି ଡାଇରେକ୍ଟ ଆପଣ ସେଠିକି ପଳାଇବେ। ତ ସେଠିକି ଗଲାପରେ ଆପଣ ଦେଖିବେ କରେଣ୍ଟ ରିକ୍ୱାରମେଣ୍ଟ ଓପନିଂ କ'ଣ ରହିଲା ନା BSF ଏୟାରୱିଙ୍ଗ ରିକ୍ୱାରମେଣ୍ଟ, ତ ସେଇଟା ଆମର ନେଡ଼େ ନାହିଁ। ଆମର ଅଛି ଏଇଟା ସେକେଣ୍ଡଟା BSF PMS ରିକ୍ୱାରମେଣ୍ଟ, ଯେଉଁଟା ରହିଲା ଆମର ପାରାମେଡ଼ିକାଲ ଷ୍ଟାଫ୍ ରିକ୍ୱାରମେଣ୍ଟ। ତ ଲାଷ୍ଟ ଡେଟ୍ ଅଫ୍ ସବମିସନ୍ ଅଛି 26 ଜୁଲାଇ। ତ ଏଇଠି ତ ଆପ୍ଲାଏ ହେୟର କରିବାକୁ ଦେଇଛି, ହେଲେ ଆମେ ଏଠି ଆପ୍ଲାଏ ନ କରି ଆଗ ଭିଉ ଡିଟେଲ୍ସରେ ଦେଖିବା କ'ଣ କ'ଣ ତାଙ୍କର କ୍ରାଇଟେରିଆ ଅଛି। ତ ଭିଉ ଡିଟେଲ୍ସ ଉପରେ କ୍ଲିକ୍ କରିବେ। ଭିଉ ଡିଟେଲ୍ସ ଉପରେ କ୍ଲିକ୍ କଲାପରେ ଆପଣଙ୍କୁ ଗୋଟେ PDF ଡାଉନଲୋଡ଼୍ କରିବାକୁ ପଡ଼ିବ। PDF ଗୋଟେ ଛୋଟ KB ଅଛି, ତ ଛୋଟ KB ଆପଣ ଡାଉନଲୋଡ଼୍ କରିଦେବେ। କରିସାରିବା ପରେ ତ PDF ଓପନିଂ କରିସାରିଲା ପରେ ଦେଖିବେ ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ଅଫ୍ ଇଣ୍ଡିଆ, ମିନିଷ୍ଟ୍ରି ଅଫ୍ ହୋମ୍ ଆଫେୟାର୍ସ, ଡାଇରେକ୍ଟରେଟ୍ ଅଫ୍ ଜେନେରାଲ ବର୍ଡ଼ର ସିକ୍ୟୁରିଟି ଫୋର୍ସ, ଫୋର୍ସ ଡାଇରେକ୍ଟରେଟ୍ ଡାଇରେକ୍ଟର ସେକ୍ସନ୍, ଅନଲାଇନ୍ ଡିଟେଲ୍ସ ଆଡ଼ଭର୍ଟାଇଜମେଣ୍ଟ। ତ ଦେଖିବେ ଅନଲାଇନ୍ ଆପ୍ଲିକେସନ୍ ଆର୍ ଇନଭାଇଟେଡ୍ ଏଲିଜିବଲ୍ ଇଣ୍ଟରେଷ୍ଟେଡ୍ ମେଲ୍ ଆଣ୍ଡ ଫିମେଲ୍ ଇଣ୍ଡିଆନ୍ ସିଟିଜେନ୍ ଫର୍ ଆପଏଣ୍ଟମେଣ୍ଟ ଫର୍ ଫିଲିଂ ଅଫ୍ ଦି ଅଣ୍ଡର ମେନ୍ସନ୍ ଭାକାନ୍ସିଜ୍ ଇନ୍ ଗ୍ରୁପ୍ ବି ଆଣ୍ଡ ଗ୍ରୁପ୍ ସି କମ୍ବାଇଣ୍ଡ ନନ୍ ଗେଜେଟେଡ୍ ପୋଷ୍ଟ ଇନ୍ ଦ ବର୍ଡ଼ର ସିକ୍ୟୁରିଟି ଫୋର୍ସ, ପାରାମେଡ଼ିକାଲ ଷ୍ଟାଫ୍ସ ଆଣ୍ଡ ଭେଟେନାରୀ ଷ୍ଟାଫ୍ ଥ୍ରୁ ଅନଲାଇନ୍ ମୋଡ଼ ଓନ୍ଲି ଫର୍ ଭାକାନ୍ସି ଇୟର୍ 2021। ତ ନେମ୍ ଅଫ୍ ପୋଷ୍ଟ ଦେଖିବେ ଆପଣ ପାରାମେଡ଼ିକାଲ ଷ୍ଟାଫ୍, ଆମର ଯେଉଁ ରହିଲା ଷ୍ଟାଫ୍ ନର୍ସ ଅର୍ SI ନନ୍ ଗେଜେଟେଡ୍ ଗ୍ରୁପ୍ ବି ଅଣ୍ଡର୍ରେ ଯାଉଛି, ତାଙ୍କ ପାଇଁ ପାରାମେଡ଼ିକାଲ ଷ୍ଟାଫ୍ ପାଇଁ ବାହାରିଛି 37ଟା ଟୋଟାଲ ପୋଷ୍ଟ। 37ଟା ପୋଷ୍ଟ ବି କିଛି ଛୋଟ କଥା ନୁହେଁ, ଯେହେତୁ ଆପଣମାନେ ଏବେ OSSS ପାଇଁ ଟ୍ରାଏ କରୁଥିଲେ ଯେଉଁମାନେ ବି, ତ OSSS ପାଇଁ ଆପଣ ବି କିଛି ପଢ଼ାପଢ଼ି କରିଥିବେ, ତ ସେମାନଙ୍କ ପାଇଁ ଗୋଟେ ବଡ଼ ଅପରଚ୍ୟୁନିଟି ହେବ କି ସେମାନେ ତ ପଢ଼ାପଢ଼ି କରୁଥିଲେ, ତାଙ୍କ ପାଇଁ ବି ଗୋଟେ ସୁଯୋଗ ମିଳିଯିବ କି ଏ BSF ପାଇଯିବା ପାଇଁ। ତ ଆପଣ ଏବେଠୁ ପ୍ରୟାସ କରିଦିଅନ୍ତୁ, ଯେମିତି ଆପଣ BSF ବି କ୍ଲିୟର କରିବେ, ତ କିଛି ଅସୁବିଧା ନାହିଁ। ଯେଉଁମାନେ ବି ପାଇଛନ୍ତି OSSS ସେମାନଙ୍କ ପାଇଁ ବି କିଛି ଅସୁବିଧା ନାହିଁ, ସେମାନେ ବି BSF ପାଇଁ ଆପ୍ଲାଏ କରିପାରିବେ। ତ ଦେଖିବେ ଜେନେରାଲ ପାଇଁ ଅଛି 14ଟା, AWS ପାଇଁ ଅଛି 3ଟା, SC ପାଇଁ 5ଟା, ST ପାଇଁ 2ଟା, OBC କାଷ୍ଟଙ୍କ ପାଇଁ 13ଟା। ତ ସମୁଦାୟ ଆମର 37ଟା ପୋଷ୍ଟ ଦେଇଛି ପାରାମେଡ଼ିକାଲ ଆମର ଷ୍ଟାଫ୍ ନର୍ସଙ୍କ ପାଇଁ। ତ ଏଜ୍ ପାଇଁ ଦେଖିବେ, ଏଜ୍ ପାଇଁ ଅଛି ଆମର 21ରୁ 30 ବର୍ଷ ଏଜ୍ ଅଛି। ପେ ଆଣ୍ଡ ଏ ଗ୍ରେଡ୍ ପେ, ତ ଆର୍ କ'ଣ ରହିବ ନା Level 6 ପେ ସ୍କେଲ୍ ରହିବ, ଆର୍ଏସ୍ 35,400 ରୁ 12,400 ରହିବ। ତ ଏଜୁକେସନାଲ କ୍ୱାଲିଫିକେସନ୍ ରହିଲା 10+2 ଅର୍ ଇକ୍ୱିଭାଲାଣ୍ଟ, ଡିଗ୍ରୀ ଡିପ୍ଲୋମା ଇନ୍ ଜେନେରାଲ ନର୍ସିଂ ପ୍ରୋଗ୍ରାମ, ଆମର ଯେଉଁ GNMR BSC ରହିଲା, ରେଜୁଲେସନ୍ ଆର୍ ଜେନେରାଲ ନର୍ସ ଆଣ୍ଡ ମିଡ୍ୱାଇଫରି ୱିଥ୍ ସେଣ୍ଟ୍ରାଲ ଅର୍ ଷ୍ଟେଟ୍ କାଉନସିଲ। ତ ଅଲ୍ କ୍ୟାଣ୍ଡିଡେଟ୍ ଆପ୍ଲାଏ କରିପାରିବେ। ଡିଜାଇରେବଲ୍ ରହିଲା ଏକ୍ସପିରିଏନ୍ସ ଇନ୍ ଦ ଫିଲ୍ଡ ଅଫ୍ ଟ୍ୟୁବରକୁଲୋସିସ୍, ହସ୍ପିଟାଲ ଆଡ଼ମିନିଷ୍ଟ୍ରେସନ୍, ସିଷ୍ଟର ଟ୍ୟୁଟର, ପବ୍ଲିକ୍ ହେଲ୍ଥ, ପେଡ଼ିଆଟ୍ରିକ୍ସ ଆଣ୍ଡ ସାଇକାଟ୍ରି। କ'ଣ ହେଲା ନା ଯଦି ଏଇ କ୍ଷେତ୍ରରେ ଆପଣଙ୍କର ଏକ୍ସପିରିଏନ୍ସ ଅଛି, ତ ଆପଣଙ୍କୁ କିଛି ବି ରିଲାକ୍ସେସନ୍ ମେମ୍ ବି ସେ ଦେଇପାରିବେ, ଏଇଟା ତାଙ୍କୁ ଇଜି ହେବ ଆପଣଙ୍କୁ ନେବା ପାଇଁ। ତ ଏଇଟା ତ ଦେଖିଲେ, ତା'ପରେ ଏଜ୍ ରିଲାକ୍ସେସନ୍ରେ ଆମେ ଦେଖିବା ସିଡ଼ିଲ କାଷ୍ଟଙ୍କ ପାଇଁ 5 ବର୍ଷ, OBCଙ୍କ ପାଇଁ 3 ବର୍ଷ, ଏକ୍ସ ସର୍ଭିସମ୍ୟାନ୍ଙ୍କ ପାଇଁ 3 ବର୍ଷ, ଏକ୍ସ ସର୍ଭିସ OBCଙ୍କ ପାଇଁ ବି 6 ବର୍ଷ, ଏକ୍ସ ସର୍ଭିସ SC ST ପାଇଁ ବି 8 ବର୍ଷ ତାଙ୍କୁ ରିଲାକ୍ସେସନ୍ ମିଳିବ। ସେଣ୍ଟ୍ରାଲ ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ସିଭିଲିଆନ୍ଙ୍କ ପାଇଁ 5 ବର୍ଷ, ସେଣ୍ଟ୍ରାଲ ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ସିଭିଲ ଏମ୍ପ୍ଲଇଜ୍ଙ୍କ ପାଇଁ 8 ବର୍ଷ, ଏମିତି ସବୁ ରିଲାକ୍ସେସନ୍ ବହୁତ ଦେଇଛି। ତ ଆପଣ ଆପ୍ଲାଏ କଲାପରେ ଜାଣିପାରିବେ। ତ ଏଇଟା ଦେଖିବେ
एज लिमिट दे थिला प्रोसेस ऑफ सर्टिफिकेशन एंड फॉर्मेट ऑफ सर्टिफिकेट्स तो एटा मेनली आपन को देखिया पडियो हमर केमिति कोन सर्टिफिकेट हो फास्ट हमर जो हबो फिजिकल स्टैंडर्ड्स हमर अप्लाई करिया पई फिजिकल स्टैंडर्ड्स हमर कोन केते दरकार हमर मेल को पई हाइट दरकार 165 सेंटीमीटर्स फीमेल को पई 150 सेंटीमीटर्स हाइट दरकार चेस्ट ऑन एक्सपैंडर 76 मीटर मेल रे 76 सेंटीमीटर मेल रे आउ 81 सेंटीमीटर बी मेल रे एक्सपैंडेड रे किंतु फीमेल को पई सेमति के चेस्ट रहना है तो इति की आपण को स्टैंडर्ड रहले आपण निश्चय अप्लाई कर परिबे नरे आपण को सेठी पुनी टर्मिनेट करा दिजो तो हाइट भी हाइट चेस्ट भी हमर किछ रिलैक्सेशन नहिबो जो माने मेघालय आसाम ए सब इयरु बिलोंगिंग करंती तंको पई कम रहइबो सेम दि किछ प्रॉब्लम नै तो मेडिकल स्टैंडर्ड्स फॉर ऑल पोस्ट मेडिकल स्टैंडर्ड्स जो रहइबो ता केतरा हमर जेमति फिजिकल स्टैंडर्ड रहला एति कि मिनिमम से मेडिकल स्टैंडर्ड भी आर किछटा अछि जेमति आपनकु पूरा आपन विजन पूरा देखा जाउथिबे किछ विजन इम्पैक्ट नथिबे कि हियरिंग इम्पैक्ट नथिबे तो ए सब भी आपनकु ध्यान देबाक पडिबो कि ए सब जेमति नै मोस्ट पास सीपीट ट्रिपल आई बाय आईएसआई एचएआरए कलर विजन टेस्ट आपनकु ए टेस्ट भी पार करिया पडिबो विदाउट ग्लास आपनकु किछ भी विजुअल करेक्शन पै लेंस कि ग्लास लगे नथिबे ए सब भी आपन ध्यान देबाक पडिबो वेट भी आपनकर जेमति हाइट आ एज अनुसार थिबो सेटा भी देखिबाक पडिबो टैटू टू बी रिस्पेक्टेड एंड द नेम एज फॉलोज इन इंडियन आर्मी आर परमिटेड यदि बीइंग ए सेक्युलर कंट्री द रिलीजन सेंटीमेंट्स आपण यदि किछि रिलीजियस अछि सेमति किछि टैटू करिया पई तो आकु इंडियन आर्मी परमिटेड करैबो तांकर बीएसएफ रो सब मेंबर माने हमर जे ऑर्गेनाइज करिवे तो ताकु देखि सारला परे तो एटा भी देखिबे आपण तो डिस्क्वालिफिकेशन डिस्क्वालिफिकेशन केमती करबे से नो पर्सन हु हैज एंटर्ड इनटू और कॉन्ट्रैक्टेड ए मैरिज विद ए पर्सन हैविंग स्पाउस लिविंग यदि जने माने यदि जने पर्सन मैरिज करबा को चाहूची जहाकर जहार कि कोटे स्पाउस अछि तो से क्षेत्र रे से डिस्क्वालिफिकेशन हबो आउ और यदि जने मनीष तार गोटे जने स्पाउस अछि से मैरिज भी करबा को चाहूची तो तांको भी डिस्क्वालिफिकेशन करा जीवो कन्विक्शन बाय एनी कोर्ट लॉ यदि अपन नार किछ केस अछि त क्षेत्र भी अपन डिस्क्वालिफिकेशन हेबे डिसमिसल फ्रॉम गवर्नमेंट सर्विस क्षेत्र भी अपन डिस्क्वालिफिकेशन हेबे टर्मिनेशन फ्रॉम बीएसएफ ड्यूरिंग प्रोबेशन क्षेत्र भी अपन डिस्क्वालिफिकेशन हेबे सिलेक्शन प्रोसीजर अपन अंकर केमित रहइबो कोई दूची फर्स्ट पेज ऑफ एग्जामिनेशन हमरो जो एग्जामिनेशन हबो हमर फर्स्ट रिटन एग्जामिनेशन हबो तापरे जहां भी प्रोसेस तंकर थिबो हबो तो फर्स्ट हमर रिटन एग्जामिनेशन देखिबा 100टा ऑब्जेक्टिव हमर रहिबो ऑब्जेक्टिव मल्टीपल चॉइस हमर 100टा क्वेश्चन रहिबो ओएमआर शीट रे तो ओबीसी ईडब्ल्यूएस चैनल को पई 45% एबव रखिले से माने को मिनिमम मार्क रखिया पड़े क्वालिफाई करिया पई एसिस्ट को पई 40 करिया पड़ीबो तो एग्जामिनेशन पर सेकंड फेज रे पीएसटी आ पीटी डॉक्यूमेंटेशन आ मेडिकल एग्जामिनेशन टेस्ट आपन को पास करबा को पड़ीबो तो फर्स्ट देखिबे हमर जो 100 मार्क रहइबो तादर कोन-कोन रहइबो कोन-कोन मे भी पड़ीबो सेटा भी दे दीजिए सिलेबस जनरल नॉलेज एंड न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड रहइबो 25 मार्क ह्यूमन एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी रहइबो 25 मार्क प्रोफेशनल रहइबो मेडिकल सर्जिकल नर्सिंग हेल्थ एंड इलनेस नर्सिंग केयर एंड ऑफ पर्संस प्रेगनेंसी एंड लेबर मिडवाइफरी तो सेत रहइबो 50 मार्क टोटल 100 मार्क रो एग्जाम तो ठीक अछि तो प्रिपेयर पूरा प्रिपेयर हे जानतु बेसब को जेम दि क्लियर करबे तो किछि भी ओरडे होबार नाही तो सेकंड फेज रा मरैला पीएसटी फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट तो आपण फिजिकल स्टैंडर्ड अछंती कि नाही फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट पूर्वर ए टेस्टटा हबो तो गोटे स्क्रीनिंग टाइप रो फिजिकल माने पीटी पूर्वर एटा आपण फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट हबो तो फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट आपण हाइट चेस्ट ए सब नेया जीवो तो ए सब नेला पर आपण फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट भीतर पुचिबे तो फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट रे कोन हबो ना आपण तले ऑनलाइन रे माने ऑनलाइन ने कहलानी सॉरी रिटन रे तले आपण क्लियर करिवे ता पर आपण को फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट पे डका जीवो तो फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट रे रनिंग अछि मेल को पे 1.6 किलोमीटर इन 7 मिनट
फीमेल को 800 मीटर इन 5 मिनट लॉन्ग जंप अछि 11 फीट तीनटा चांस दे जइबो फीमेल को 8 फीट तीनटा चांस दे जइबो हाई हाई जंप अछि 3.5 फीट मेल रे तीनटा चांस दे जइबो 2.5 फीट फीमेल रे तीनटा चांस दे जइबो तो ए सब देखिबे डॉक्यूमेंटेशन कोन अछि ना एज अछि एज पे हमर जा रहला आधार कार्ड तापरे कास्ट सर्टिफिकेट जो रिलैक्सेशन पे एससी एसटी ओबीसी ईडब्ल्यूएस तांको पे भी कास्ट सर्टिफिकेट दरकार तापरे इनकम भी दरकार इनकम सर्टिफिकेट दरकार एजुकेशनल सर्टिफिकेट एजुकेशनल क्वालिफिकेशन जाय भी रहला 10 प्लस 2 आपनकर जीएनएम और बीसी जाय भी रहला सेटा आपनको प्रोवाइड करियो पडिबो तो तापर रहला मेडिकल एग्जामिनेशन लास्टली जो हमर मेडिकल एग्जामिनेशन टेस्ट हबो जो जने पर्सन जदि रिटेन एग्जामिनेशन क्वालिफाई कला तापर पीईटी क्वालिफाई कला देन से माने आसीबे मेडिकल एग्जामिनेशन क्वालिफाई करिबा पर तो मेडिकल का जे एग्जामिनेशन रे कोन रहइबो ये फिजिकल एग्जाम मेजरमेंट फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट पर एटिक आसले इफ फाउंड अनफिट जदि से इदरा पास करी करी अनफिट मेडिकल रे देखा गला तांको 15 दिन टाइम दे जिवो कि से ए 15 दिन जदि किछि करेक्शन करी परले तांको र जो प्रॉब्लम हे छि तो से मानको भी पुणे ने जिवो इदर किछि प्रॉब्लम नै तो एटा रहला तापर हाउ टू अप्लाई अप्लाई करिवार लास्ट डेट होछि 26 जुलाई होछि तो किछि ओरिड होवार नै आको भलसे आगो पढो तो मु एटा अप्लाई केमति कोन हबो मु एटा निश्चय गुटे वीडियो माध्यम रे वीडियो रे गुटे निश्चय करबी मु चैनल रे तो एप्लीकेशन फीस एंड मोड ग्रुप बी को पय रहला 200 माने स्टाफ नोट आ ग्रुप सी को पय 100 रुपीस रहला अप्लाई कला बेले हमके ती पेमेंट करया पडिवो तो सेंटर्स रहला हमर जो 15टा सेंटर रहला श्रीनगर जम्मू जालंधर गांधीनगर जोधपुर कदमताला कोलकाता सिलचर शिलांग अगरतला हजारीबाग इंदौर दिल्ली बेंगलोर तेकानपुर तो एई सबू कोन एई सबू सेंटर हमर रहिबो माने सबुरो ऑनलाइन तो हमर एग्जामिनेशन हबो हेले भी एग्जामिनेशन जहाँ भी रहला एटी सब ही आम एग्जामिनेशन हम ए 15टा इयरें तो से किसी प्रोब्लेम ना तो जो आप देखिए जो पाखापाखी इयर स्टेट आपर तो इम्पोर्टेंट इंस्ट्रक्शन क्षेत्र रहा जोमती आपमती किसी फिजिकाल इलनेस नए तो एमती इम्पोर्टेंट इलनेस आमर इम्पोर्टेंट इंस्ट्रक्शन क्षेत्र अच्छी 33टा तो आप अप्लाई करि परिबे ओबीसी एसटी आ एसटी सर्टिफिकेट थिले तो ए सब आप रिलैक्सेशन मिलिबो एमती बहुत गुडी टर्म एंड कंडीशन देकरी देछि 33टा टर्म एंड कंडीशन टाइप रो तो एटा आपन ठीके भलसे पढ़ देबे एक्शन अगेंस्ट कैंडिडेट्स फाउंड गिल्टी फॉर मिसकंडक्ट तो आपन को यदि किछि भी फॉर्जर अछि फॉर्जर अछि डॉक्यूमेंट तो आपन आपन को पई किसी भी सी एक्शन नहीं पड़े तो किसी प्रॉब्लम नहीं आपन यदि माने ठीक से अच्छा तो किसी प्रॉब्लम नहीं तो कोर्स ज्यूरिडिकेशन तो यहाँ यदि भी अच्छी सेमती भी आपन को डायरेक्ट आपन को कैंसिल करने को पड़ सबमिशन ऑफ एप्लीकेशन फॉर्म्स वन टाइम आपन को एटा केमती कोन अप्लाई करू सेटा दे दीजिए बहुत सब दे दीजिए मु आपन को निश्चय कहिबा को मु आगु टिके कन्फर्म हुए केमती कोन अप्लाई हबो केमती कोन प्रोसीजर तार सब हबो तो किछ ऑलरेडी होंदे ना हम पाकर टाइम अछि फॉर्म ऑफ कास्ट सर्टिफिकेट ए सब केते गुडे फॉर्म दे दीजिए डायरेक्ट ए सब फॉर्म को जे भी अप्लाई करिवे तांको सब ए फॉर्म अनुजे अप्लाई करबा पड़िवे जेंत रहला फॉर्म ऑफ कास्ट सर्टिफिकेट फॉर्म ऑफ ओबीसी फॉर्म ऑफ इनकम एम सब बहुत गुड़ी सर्टिफिकेट दे दीजिए डिक्लेरेशन ऑफ कैंडिडेट्स रिगार्डिंग नॉन क्रीमी लेयर स्टेटस एम सब रहिला आउ कण मेडिकल फिटनेस सर्टिफिकेट फॉर्म ऑफ सर्टिफिकेट सबमिटेड बाय द कैंडिडेट्स दोज हु इंटेंड अवेलेबल रिलैक्सेशन ऑफ हाइट एंड चेस्ट मेजरमेंट जो माने भी किछ किछ आसाम तेलंगाना ए सब स्टेट रु बिलंग करनते तांको पई भी हाइट ओ कम रुहे सेति पई भी सब आपन को फॉर्म सब फिल अप करबा को देबा को पड़िबो आउ कौन आपन को मेडिकल फिटनेस सर्टिफिकेट भी ये सब देवाक पड़ो तो किसी भी ओरिड हूँ एटा गोटे बिगर चांस सेंट्रल गवर्नमेंट रे पाइबा किसी छोट कथा नुह तो आपन को निश्चय कष्ट पड़ो तो आपन भलसे प्रिपेयर हूँ पाठ पूरा थरोली पढ़ु आ फिजिकल फिटनेस जे अच्छा तो आहरी गोटे बड़ अपॉर्चुनिटी कारण से खाली टी पढ़ा पड़ो तो निश्चय जदि पढ़ी थे आपड़ निश्चय भी पाइबे तो प्रिपेयर आज कर दिंतु जो मैंने भी करना।
तो ठीक अच्छे यदि भिड भल लगी था किसी भी इनफर्मेसन मुझे भिड मध्यम देखे आपन भिड को लाइक कमेंट सेयार करेंगे आपण फ्रेंड मान सहित जमीक से उपकृत तो हे ठीक अच्छे यदि भिड भल लगी था मो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे ये भिडर पीडीएफ लिंक मो डिस्क्रिप्शन लिंक रे देदेवि यदि आपठ जा डाउनलोड कर डायरेक्ट देखिपारे तार सब प्रोसीजर डिटेल्स तो ठीक अच्छे रही जय जगन्नाथ।